भाई देख, पंक्चर हो गई और धुआं निकल रहा है। हाँ यार देखो तो। अगर मेरे को मेरे पापा ना मारे उसके लिए लाइक एंड सब्सक्राइब। पापा गाड़ी ठोक गई, चलो मेरे साथ। पापा गाड़ी ठुक गई है। अब चलो नहीं खरीदते हैं। पापा कह रहे अब मैंने गाड़ी नहीं खरीद ली, अब ठोकना मत, इसको बहुत बढ़िया है।